हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैं गई थी अपने दोस्त के घर स्लीप ओवर करने। मैंने इसका एक शॉर्ट वीडियो भी डाला था, बट लॉन्ग वीडियो एडिट करने के लिए मुझे कुछ दिनों से टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसलिए ये वीडियो बहुत ज्यादा लेट अपलोड हो रहा है। बाय द वे, मेरी फ्रेंड का नाम है नम्रता और उसका भी एक यूट्यूब चैनल है, यू कैन चेक आउट। आई होप कि अब मैं कंसिस्टेंट रह पाऊँ। तो हमें लगी थी भूख। सबसे पहले हमने बनाया मसाला पापड़। एक्चुअली हमने नहीं, ये मेरी दोस्त ने ही बनाया था, मैं तो सिर्फ खाने आई थी। अच्छा, सिर्फ मेरे लिए? नहीं, सबके लिए बना रही हूँ। ओके। साथ ही साथ हमने आलू भी बॉईल करने रखे हुए थे, क्योंकि हम डोसा भी बनाने वाले हैं।
तो गाइस खाना खत्म करके हम चले गए थे वॉक पे। सच में डोसा वॉज सो टेस्टी। तो हम लिफ्ट से नीचे पहुंच गए और उसके बाद हमने घूमना चालू किया और फिर मैंने देखा कि यहाँ पे बहुत सारे झूले हैं जो बच्चों के लिए बनाए गए हैं, लेकिन मैं दौड़कर वहाँ पे झूलने चली गई क्योंकि इन सब चीज़ों की वजह से लोग मुझे सीरियसली नहीं लेते हैं। इसलिए अब मेरे को पता चला कि लोग मुझे सीरियसली क्यों नहीं लेते, क्योंकि मैं ये सब हरकतें करती रहती हूँ बच्चों जैसे। फंस गई। तो गाइज वॉक करने के बाद हम सो गए थे और ये वीडियो सुबह का है क्योंकि हम जा रहे थे एकेडमी। तो हम रेडी वेडी होकर सुबह निकल गए थे। तो दैट्स इट फॉर टुडे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय, सी यू सून।